हेलो स्टूडेंट्स, वेरी वेलकम टू ऑन एग्जाम नीति, सही नीति सही दिशा। स्वागत है आप सबका एग्जाम नीति पर मेरे यानी माधवी कुशाग्र गौर के साथ। कैसे हैं आप सब? जल्दी से कमेंट करके बताइए। यस, तो अगर आप बहुत अच्छे हैं, बहुत बढ़िया हैं और कुछ नया सीखना चाहते हैं तो आज का सेशन सिर्फ और सिर्फ आपके लिए है, क्योंकि IBPS पीओ, क्लर्क, SBI पीओ और क्लर्क में पूछे जाने वाले द मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक से आज क्वेश्चन सीखेंगे प्लस कॉन्सेप्ट भी सीखेंगे। और वो टॉपिक है सेंटेंस स्टार्टर्स। राइट, लोग स्टार्टर्स और कनेक्टर्स साथ में पढ़ते हैं, कंफ्यूज हो जाते हैं, समझ नहीं आता कौन सा पढ़ना है कौन सा छोड़ना है। लेकिन आज हम बात करेंगे परफेक्ट स्टार्टर्स की। मैं कनेक्टर्स की भी बात करूंगी अगले वीडियो में, लेकिन अभी परफेक्ट स्टार्टर्स की। नंबर 1। नंबर 2, अगर आज अब हमसे पहली बार जुड़ रहे हैं, आप हमारे नए सब्सक्राइबर हैं, पहली बार आए हैं, तो सबसे पहले क्या कीजिए कि इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है और आपको लगता है वाकई में इससे आपने कुछ सीखा, तो इसे पढ़ने वाले स्टूडेंट्स में शेयर कर दीजिए ताकि वो भी पढ़ पाए। चलिए, सबसे पहले परफेक्ट स्टार्टर्स। देखिए, नाम में लिखा हुआ है कि परफेक्ट स्टार्टर्स, यानी कि परफेक्टली स्टार्ट करेंगे सेंटेंस को। चलो, स्टार्टर्स मतलब शुरू करने वाले, परफेक्ट मतलब एकदम सटीक, बहुत अच्छे तरीके से। तो किसी भी सेंटेंस को अच्छी तरीके से स्टार्ट करने वाले जो कुछ शब्द होते हैं, कुछ फ्रेजेस होती हैं, है ना, कुछ क्लॉजेस होते हैं, उनको हम कहते हैं परफेक्ट स्टार्टर्स। नंबर 1, IBPS पीओ, SBI पीओ, क्लर्क, IBPS क्लर्क के लिए द मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ध्यान से समझते जाइए। टाइप एक नहीं है, 2 टाइप के होते हैं, टाइप 1 एंड टाइप 2। ठीक, टाइप 1 क्या होता है कि आपको एक सेंटेंस गिवन होता है, फुल स्टॉप, दूसरा सेंटेंस गिवन होता है। ठीक, ये तो हुआ टाइप 1। टाइप 2 समझिए परफेक्ट स्टार्टर्स का, कि आपको 2 सेंटेंसेस गिवन होंगे, ए सेंटेंस, बी सेंटेंस, और नीचे इस तरह से 3 ऑप्शंस गिवन होंगे। राइट, 3 ऑप्शंस आपको सेम इसमें भी गिवन होंगे, फर्स्ट टाइप में भी और सेकेंड टाइप में। ध्यान से सुनिए, टाइप 1 में आपको 2 सेंटेंसेस लाइन में गिवन होंगे, एक सेंटेंस फुल स्टॉप, दूसरा सेंटेंस शुरू हो जाएगा, और फिर नीचे आपको 3 ऑप्शंस दे रखे होंगे। ठीक, कि क्या लगता है कि इसमें से कौन सा ऑप्शन लगा के हम अपने इन दोनों सेंटेंसेस की शुरुआत अच्छे से कर सकते हैं। ठीक, ध्यान रखिएगा, जब कभी भी बात इनकी आती है तो इनसे हमेशा स्टार्टिंग होनी चाहिए, इनसे कभी भी कोई चीज कनेक्ट नहीं, मतलब कनेक्टिंग होगी, मीनिंग नहीं बदलना चाहिए स्टेटमेंट का, लेकिन स्टार्ट करना चाहिए, हमेशा स्टार्टिंग में आना चाहिए। लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कनेक्टर्स से। कनेक्टर्स क्या होते हैं? स्टार्टिंग में भी आ सकते हैं, मिडिल में भी आ सकते हैं, लास्ट में भी आ सकते हैं, सेकंड लास्ट भी हो सकते हैं, क्योंकि वो तो कनेक्ट कर रहे हैं, कैसे भी कनेक्ट कर लेते हैं। लेकिन जो परफेक्ट स्टार्टर्स होते हैं, ये जनरली हमेशा स्टार्टिंग में ही आते हैं। नंबर 1। नंबर 2, कि जो दूसरा टाइप का मैं आपको बता रही हूँ, उसमें क्या होता है, उसमें आपको अलग अलग 2 सेंटेंसेस गिवन होते हैं, सेंटेंस नंबर ए, सेंटेंस नंबर बी, और उसी तरह से नीचे 3 ऑप्शंस होते हैं कि कौन से ऑप्शंस हैं जिनसे आपको लग रहा है कि अगर हम इसको शुरू करें तो ये दोनों आपस में कनेक्ट हो जाएंगे, क्लियर मीनिंग देंगे और परफेक्टली शुरू कर सकते हैं। ठीक, तो हमेशा इस बात का ध्यान रखिएगा कि जब भी स्टार्टर्स की बात हो, इनको आप हमेशा स्टार्टिंग में लगाएंगे, या आप इनको हमेशा बिगिनिंग में लगाएंगे, इनको मिडिल में या लास्ट में लगाने की कोशिश नहीं करेंगे, इनसे हमेशा बात शुरू करेंगे। क्लियर? चलिए, टाइप्स की बात हो गई। अब ये हुए कि किस टाइप के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। अब एग्जैक्टली क्वेश्चन किसी भी टाइप के पूछे जाएं, चाहे टाइप 1 का पूछा जाए, चाहे टाइप 2 का पूछा जाए, लेकिन ये किस कैटेगरी में आपने बांट रखे हैं, किस श्रेणी में आपने बांट रखे हैं, कितने टाइप के एग्जैक्टली ये होते हैं। सवाल तो इनसे 2 तरीके से पूछे जा सकते हैं, लेकिन ये खुद किस तरह से 2 कैटेगरी के होते हैं। तो ध्यान रखिएगा, द मोस्ट इंपॉर्टेंट कैटेगरी होती है कॉन्ट्रास्टिंग कैटेगरी या फिर कॉन्ट्राडिक्टरी कैटेगरी। ठीक, कॉन्ट्रास्टिंग या फिर कॉन्ट्राडिक्टरी, और दूसरी होती है रिजल्ट एंड रीजन टाइप के स्टार्टर्स। एक होते हैं कॉन्ट्रास्ट टाइप के स्टार्टर्स, दूसरे होते हैं रिजल्ट एंड रीजन टाइप के स्टार्टर्स। कॉन्ट्रास्ट का मतलब ही होता है विरोधाभास। दोनों सेंटेंस आपस में, चाहे वो इस तरीके से लिखे हो, चाहे एक लाइन में लिखे हो फुल स्टॉप के बाद, दोनों आपस में एक दूसरे से उल्टी बातें करेंगे। ठीक, एक बात बोलेगा कुछ और, दूसरी बात उसी को क्या करेगा, अपोजिटली बोलेगा।
कि एक सरकार को बहुत ज्यादा समर्थन मिल रहा है और फिर बोलेगा मगर सरकार के जो डीड्स हैं, जो प्रोजेक्ट्स हैं, वो बहुत ज्यादा पॉजिटिव कंडीशन में नहीं है। सरकार का जो एक होता है ना, एक निकाला गया ओपिनियन निकाला गया लोगों के बीच में, तो उनका कोई खास बहुत ज्यादा लोग उनके लिए कॉन्फिडेंट होके नहीं बोल रहे उनके बारे में। तो एक बात तो कह रही है पॉजिटिवली कि सरकार का बहुत ज्यादा इन्फ्लुएंस है, बहुत ज्यादा अच्छी सरकार है, बहुत लोगों के बारे में काम करती है, बहुत अच्छे स्टेप्स लिए। दूसरा कह रहे हैं लोगों पे उनका कोई अच्छा असर नहीं। तो ये हुआ कॉन्ट्रास्टिंग कैटेगरी का आपका स्टार्टर। कॉन्ट्रास्ट करने के लिए या कोई भी किसी भी तरह का स्टार्टर बताने के लिए, क्योंकि दोनों बातों को कनेक्ट करना है ना, दोनों बातों को कनेक्ट करना है, दैट टू शुरू से, है ना। मीनिंग ना बदले, आपकी बात शुरू से शुरू भी हो जाए, मीनिंग भी ना बदले, परफेक्टली स्टार्ट हो। उसके लिए आपको क्या चाहिए होते हैं, जो वर्ड्स मैं आपको बता रही हूँ ये सारे के सारे कंजंक्शंस होते हैं, ठीक है। तो जब भी मैं आपको कोई एग्जांपल दूंगा, चाहे स्टार्टर्स में बताऊं, चाहे कंजंक्शंस में बताऊं, चाहे कनेक्टर्स में बताऊं, हमेशा कंजंक्शंस का बताऊं। तो कुछ स्पेसिफिक कंजंक्शंस होती हैं जो कॉन्ट्रास्ट की कैटेगरी में आती हैं, जैसे कि नॉनदलेस, इसके बावजूद भी, वाइल, जबकि। ऐसा तो है कि वहां पर बारिश तो इस बार बहुत हुई है, जबकि वहां बहुत बारिश हुई, फिर भी वहां का जो आउटपुट है उस क्रॉप का वो बहुत ज्यादा अच्छा नहीं निकला, या गेहूं की फसल बहुत अच्छी नहीं निकली, ठीक। हाउएवर, कि ये तो था, फिर भी हाउएवर बहुत अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाई, उसे सारे रिसोर्सेज दिए गए, सब कुछ दिया गया पढ़ने के लिए, हाउएवर वो अच्छा परफॉर्म कर ही नहीं पाई। नेक्स्ट, दो, हालांकि ऐसा था फिर भी ऐसा था। तो दो, वो अच्छा टीचर है, फिर भी जब वो समझाता है तो मुझे ज्यादा समझ में नहीं आता, कुछ भी हो सकता है ना। उसी तरह से ऑल दो या ऑल दो। नेक्स्ट आता है डिस्पाइट। डिस्पाइट का मतलब भी होता है के बावजूद भी, मतलब इतना समझाने के बावजूद भी, बहुत अच्छी तरह से टीचर्स ने एक्सप्लेन किया या बहुत अच्छी तरह से एक स्टूडेंट ने प्रेजेंटेशन दी, फिर भी टीचर उससे ज्यादा खुश नहीं हुआ। बहुत अच्छी तरह से प्रेजेंटेशन दी, एक बार सीधी चल रही, दूसरी बार उल्टी हुई, है ना। तो चाहे डिस्पाइट हो, चाहे इन स्पाइट ऑफ हो, चाहे नॉट विथ स्टैंडिंग हो, नॉट विथ स्टैंडिंग लंबा है, कंजंक्शन है, डरिएगा मत, इसका मतलब भी होता है के बावजूद भी, ठीक। तो ये कुछ स्पेसिफिक कंजंक्शंस हैं जो कॉन्ट्रास्टिंग स्टार्टर्स की कैटेगरी में आती हैं, उस टाइप में आती हैं। इनको नोट कर लीजिएगा, और नोट भी आपको करने की जरूरत नहीं है, मतलब रटने की जरूरत नहीं है। वो कंजंक्शंस जो विरोधाभास दिखा रही है ना, आपस में क्या दिखा रही है कि दो चीजों में विरोधाभास है, उनको उनकी कैटेगरी में आने वाले कंजंक्शंस कॉन्ट्रास्ट में। क्लियर? स्क्रीनशॉट लेना चाहें ले लीजिएगा बाद में, लेकिन आप टेक्निकली समझ के चलिए, हर चीज रटने की नहीं है। अगला देखिए, रिजल्ट और रीजन कैटेगरी, कि कोई काम जो हुआ है उसका कोई ना कोई रीजन तो होगा ही ना, कोई भी जो काम हुआ उसका कोई ना कोई तो रीजन होगा, तो वो आता है रिजल्ट एंड रीजन कैटेगरी, ठीक है। अब रिजल्ट में क्या क्या आता है, सिंस, फॉर, एज, बिकॉज, ठीक है। नॉट रिजल्ट में, रीजन में, क्योंकि, सिंस क्योंकि वो बीमार था इसलिए वो स्कूल नहीं आ पाया, ठीक। फॉर, कि उसके फादर की सैलरी थोड़ी सी कम है या लॉकडाउन में उसकी जॉब चली गई है इसलिए उसका स्कूल से फीस भरने में देर हो रही है, मतलब रीजन बता रहे हैं। एज भी रीजन बताता है, एज वो पढ़ने में बहुत ज्यादा होशियार है इसलिए उसका रिजल्ट ये निकला कि उसने IBPS PO का एग्जाम टॉप कर दिया, राइट। बिकॉज ऐसा है कि उसकी मदर बहुत टेस्टी खाना बनाती है, इसका रीजन ये है कि वो जो भी उसकी मदर कुक करती है, चाहे कितनी भी हेल्दी और वेजिटेबल्स कुक करे, वो सब खा लेता है। वो ये नहीं बोलता मैं लौकी नहीं खाऊंगा, तोरई नहीं खाऊंगा, सब खा लेता है, राइट। तो ये कुछ ऐसे कंजंक्शंस हैं जो आपको क्या बताते हैं, रीजन बताते हैं। और ये जो चार कंजंक्शंस में बता रही हूँ ये आपको सबके सब क्या बताते हैं, रिजल्ट बताते हैं। क्या बताते हैं, रिजल्ट। जैसे हेंस, इसलिए ऐसा हुआ, लिखते नहीं है क्लास में, हेंस प्रूव्ड, अतः प्रूव्ड हो गई, तो वही सेम है, हेंस क्योंकि ऐसा है, हेंस ये तो होना ही था, या सो क्योंकि वो बहुत अच्छा पढ़ाते हैं, सो मैं उनकी क्लास ज्वाइन करता हूँ, इसलिए मैं उनकी क्लास ज्वाइन करता हूँ, सो रिजल्ट, डज, और इस तरह से ऐसा हुआ, इस तरह से रिजल्ट है, रिजल्ट डज या देयरफॉर के बाद से रिजल्ट बता देना। यानी कि रिजल्ट बताना किसी कैटेगरी में, यही दो सेंटेंसेस लिखे होंगे, उसमें एक तो बता रहा होगा रिजल्ट, दूसरा बता रहा होगा रीजन, क्लियर। या फिर अगर ऐसे लिखे होंगे तो उसमें भी एक बता रहा होगा रिजल्ट, दूसरा बता रहा होगा रीजन, है ना, सपोर्ट कर रहे होंगे, रीजन रिजल्ट बता रहे होंगे। अच्छा, क्या क्या आता है, सिंस, फॉर, एज, बिकॉज, ये चारों बताते हैं रीजन,
और hence so thus therefore ये चारों बताते हैं रिजल्ट। क्लियर? चलिए अब इसी वास्ट कैटेगरी के अंदर एक सब कैटेगरी होती है, सब कैटेगरी जिसको हम कहते हैं एडिशन की कैटेगरी। मतलब इस बात में जो हम बोल रहे थे ऐड करके हमने इधर कुछ और उसी बारे में कहा है। क्लियर? या हमने थोड़ी सी और इंफॉर्मेशन ऐड करी है। जब भी कभी भी मैं आपसे एडिशन की बात करूं तो ध्यान रखिएगा और ज्यादा इंफॉर्मेशन देना, गिविंग इंफॉर्मेशन, गिविंग मोर एंड मोर इंफॉर्मेशन या एडिंग फर्दर इंफॉर्मेशन। जब कभी भी आपको दो सेंटेंसेस ऐसे दिखाई दे कि एक सेंटेंस दूसरे सेंटेंस में कुछ और ज्यादा इंफॉर्मेशन जोड़ रहा है, दैट क्लियरली मीन्स वो एडिशन कैटेगरी है। एडिशन कैटेगरी वो भी पार्ट ही है रिजल्ट एंड रीजन का, अलग से ये कोई कैटेगरी नहीं है। तो कहीं अगर आप ये पढ़ रहे हैं कि एडिशन अलग से कोई कैटेगरी है या कोई टाइप है तो वो बिल्कुल नहीं, क्लियर? उसका एक पार्ट है। एनीवेज, अब एडिशन कैटेगरी में क्या क्या आता है? कई बार तो ऐसा होता है जीरन से शुरू होती है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी। ठीक, जीरन फॉर्म से शुरू होता है जब आपको ये कनेक्ट करना होता है, एडिशन से दो सेंटेंसेस को आपस में स्टार्ट करना होता है और स्टार्ट करते हुए जोड़ना होता है ताकि उनका मीनिंग भी ना बदले। तो V1 प्लस आईएनजी से कर सकते हैं या फिर विद के साथ, विद मैं जा रहा था उसके साथ कुछ ऐड हो गया ना तो विद लगता है, अलोंग विद लगता है, बिसाइड्स है ना, इसके साथ ही साथ। बिसाइड्स का मतलब क्या होता है? इन एडिशन टू। अच्छा, इसको कभी भी बिसाइड से कंफ्यूज मत हो जाएगा, है ना, कि बिसाइड और बिसाइड्स एक ही बात नहीं। इसका मतलब होता है बाय द साइड ऑफ समथिंग, किसी चीज के साइड में, बाय द साइड ऑफ। मैं किसकी बात कर रही हूं? मैं बात कर रही हूं बिसाइड्स की। बिसाइड्स मतलब के अतिरिक्त, इन एडिशन टू, ये तो है ही है। आइसक्रीम के बिसाइड्स आइसक्रीम, है ना, ही लव्स कोल्ड ड्रिंक एज वेल, उसको कोल्ड ड्रिंक भी बहुत ज्यादा पसंद है, या ही लाइक्स कोल्ड ड्रिंक एज वेल। तो विद हो गया, अलोंग विद हो गया, बिसाइड्स हो गया, मोर ओवर, ये तो है ही है, प्लस कुछ और भी इंफॉर्मेशन ऐड कर रहे हैं किसके साथ? मोर ओवर के साथ। नॉट ओनली बट ऑल्सो, सबके सब मैं आपको कंजंक्शंस बता रही हूं, ना कि ये बल्कि वो भी। नॉट ओनली कुछ भी आगे, ना ही सिर्फ वो मेरा टीचर है बल्कि वो मेरा एक अच्छा मित्र भी है। नॉट ओनली इज ही माई फ्रेंड। नॉट ओनली के साथ हमेशा इन्वर्जन होता है, मैंने आपको बताया था इन्वर्जन की क्लास में, बात बता रखी है ना। नॉट ओनली इज ही माई फ्रेंड बट ही ऑल्सो इज माई टीचर, कुछ भी आप बोल सकते हैं, बट ऑल्सो इज माई टीचर। चलिए, नॉट ओनली इज ही माई फ्रेंड बट ऑल्सो इज माई टीचर, यानी कि वो सिर्फ मेरा फ्रेंड ही नहीं है, वो मेरा टीचर भी है। यानी कि एक इंफॉर्मेशन ही नहीं है, दूसरी भी साथ में जुड़ी। या फिर एंड, तो आपको पता ही है कि एंड के साथ मतलब क्या होता है? और हम मार्केट गए और हम मंदिर भी गए, या हम मार्केट गए और हम चर्च भी गए, कुछ भी बोल सकते हैं। तो हमेशा ध्यान रखिएगा जब कभी किसी बात में कोई और बात आके एड ऑन हो रही होगी तो वो क्या एड ऑन कर रही होगी? इंफॉर्मेशन एड ऑन कर रही होगी, और उसको हम कहते हैं एडिशन कैटेगरी, जो कि रिजल्ट और रीजन का एक सब टाइप है। क्लियर हो गया? अच्छा, इस चीज का ध्यान रखिएगा कि स्टार्टर्स का, मैं बार बार कह रही हूं, मैं एक बार फिर रिपीट करना चाहती हूं कि हर एक स्टार्टर जो है वो सेंटेंस की परफेक्ट स्टार्टिंग करेगा। ये नहीं है कि मिडिल में भी आ जाए, लास्ट में भी आ जाए। कनेक्टर है वो कहीं से भी जुड़ के शुरू हो सकते हैं, लेकिन उनका नाम ही स्टार्टर्स है, तो कोशिश करें कि वो हमेशा स्टार्टिंग में आए। क्लियर? चलिए, अब मैं बात कर रही हूँ क्वेश्चंस की, क्योंकि कॉन्सेप्ट आई होप आप सीख चुके हैं। अब बात होगी क्वेश्चंस की, लेकिन उससे पहले अगर आपको स्क्रीनशॉट लेना है इतने कॉन्सेप्ट का तो आप ले लीजिए। ठीक, मैं तो कहूंगी कि वीडियो को पॉज करिए और आराम से लिखिए, नोट्स बनाते चलिए मेरे साथ। एग्जाम की तैयारी करवाना मेरी जिम्मेदारी। मुझे आप कमेंट बॉक्स में टॉपिक लिख के दे दीजिए, मैम ये और पढ़ाइए, मैं आपको वो भी पढ़ाऊंगी। ठीक, जो जो आप डिमांड करते जाएंगे मैं हर एक चीज पढ़ाती जाऊंगी। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए मुझे क्या पढ़ना है। चलिए, अब आता है प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चन नंबर 1। टाइप देखिए ध्यान से, वी डोंट लिव इन एन आइडियल वर्ल्ड, फुल स्टॉप। एक सेंटेंस लिखा, उसके बाद फुल स्टॉप। वी डोंट लिव इन एन आइडियल वर्ल्ड, humans are not able to measure exact quantities of substances। जो मनुष्य हैं वो मेजर नहीं कर पाते सब्सटेंसेस की एग्जैक्ट क्वांटिटी, हम एक आइडियल वर्ल्ड में नहीं रहते। क्लियर हो गया? अब नीचे आपको 3 ऑप्शंस गिवन हैं,
लिविंग इन एन, मैंने आपको कहा था 3 ऑप्शंस गिवन होंगे, चाहे इस तरह से लिखा रहे एक लाइन में, चाहे 2 सेंटेंसेस बन के लिखा रहे, नीचे तो 3 ऑप्शन ऐसे गिवन होंगे। तो लिखा हुआ है लिविंग इन एन डैश डैश डैश, जोड़ लीजिए, कनेक्ट कर लीजिए, बीइंग नॉट एबल टू मेजर डैश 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 एग्जैक्ट क्वांटिटीज डैश डैश डैश, मतलब डॉट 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 आगे उसमें छोड़ रखा है कि आपको जैसे कनेक्ट करना है आप करो। क्लियर? नीचे आपको ऑप्शंस गिवन है, ओनली ए, ओनली बी, ओनली सी, बोथ बी एंड सी, या फिर नन ऑफ द अबव। थोड़ी सी मैं एक बात बताती हूँ आपको कि जब कहीं किसी क्वेश्चन में नन ऑफ द अबव लिखा रहता है ना, तो थोड़ा सा उसका लेवल अप हो जाता है। बेशक वो सॉल्व करते टाइम कितना भी इजी लगे, लेकिन उसका एक ऑप्शन जुड़ जाता है ना नन ऑफ द अबव, थोड़ा सा ट्रिकी हो जाता है, ध्यान से देखा जाता है उस तरह के क्वेश्चन। अब ध्यान से पढ़िए, वी डोंट लिव इन एन आइडियल वर्ल्ड, हम एक आदर्श समाज में नहीं रहते हैं। क्लियर? मनुष्य सक्षम नहीं है मापने के लिए सब्सटेंसेस की एग्जैक्ट क्वांटिटी, उनकी वो एग्जैक्ट मात्रा को माप नहीं सकता, परिमाण नहीं ले सकता, उनका एग्जैक्ट उनकी था नहीं कर सकता, इसलिए हम एक आइडियल वर्ल्ड में नहीं रहते। अब ये दोनों बातें आपस में जोड़ के देखिए क्या दे रही है, क्या ये दोनों बातें एक दूसरे को कॉन्ट्रास्ट कर रही हैं? क्या एक बात रिजल्ट है और दूसरा बात रीजन है? या क्या दोनों बातें एक दूसरे में कुछ एड ऑन कर रही हैं, कुछ एडिशन है? बताइए जल्दी से, क्या है? रिजल्ट या रीजन है, एडिशन कर रही है कुछ, या कुछ कॉन्ट्रास्ट कर रही है? दो बातें एक दूसरे का विरोधाभास कर रही है, एक रिजल्ट बता रही है, एक रीजन बता रही है, या कुछ एड ऑन कर रही है, कुछ इंफॉर्मेशन ऐड कर रही है। एग्जैक्टली जिन्होंने कहा कि इसका टाइप है एडिशन, सबसे पहले टाइप पहचान लीजिए, क्वेश्चन सॉल्व तो आपसे हो ही जाएंगे, है ना? क्वेश्चंस तो बहुत अवेलेबल हैं, जब टॉपिक ही नहीं समझ में आ रहा तो क्वेश्चन सॉल्व होंगे कैसे? पहले टाइप समझ लीजिए कि कौन से टाइप का, ये है एडिशन टाइप का परफेक्ट स्टार्टर। कैसे? एक बात उसने बताई है आपको कि हम एक आइडियल वर्ल्ड में नहीं रहते, ठीक है, समझ में आ गई बात। ह्यूमंस आर नॉट एबल टू मेजर एग्जैक्ट क्वांटिटीज ऑफ सब्सटेंसेस, और जो ह्यूमंस है वो सब्सटेंसेस की एग्जैक्ट क्वांटिटीज मेजर नहीं करते, इसलिए हम कह सकते हैं कि हम एक आइडियल वर्ल्ड में नहीं रहते, इसलिए हम ऐसा कह सकते हैं। ठीक है? अच्छा, अगर हम इसलिए जोड़ रहे हैं तो देखिए बिकॉज भी आ रहा है ना? तो एडिशन भी अगर आप बिकॉज कहते हैं तो उसका मतलब रिजल्ट एंड रीजन है, तो रिजल्ट एंड रीजन का ही तो सब पार्ट एडिशन है। दोनों बातों को ध्यान से समझते जाइए। अगर आप एडिशन तक पहुंच गए तो ये भी तो समझ गए ना कि रिजल्ट एंड रीजन भी तो इसका एक पार्ट है ना, उसमें तो जुड़ के सारी बातें आती हैं। चलो समझ में आ गया कि रिजल्ट एंड रीजन में एडिशन हो रहा है, समझ में आ गया कि हम अपनी बात को कैसे शुरू कर सकते हैं। आप पढ़ के देखिए, लिविंग इन एन आइडियल वर्ल्ड में रहते हुए, है ना, आईएनजी लगा हुआ है, आइडियल वर्ल्ड में रहते हुए ह्यूमंस एबल नहीं है क्वांटिटीज को एग्जैक्टली मेजर करने की। पहली बात तो ये लिविंग तो है ही नहीं, साफ साफ लिखा है वी डोंट लिव। नॉट लिविंग होता तो समझ में आता, लेकिन लिविंग इन एन आइडियल वर्ल्ड नहीं, बात नहीं बनती, बात गलत हो गई। ठीक, एडिशन है तो बातें जुड़ रही हैं। या कुछ लोग अगर ये भी कह पाते हैं, वो यहां तक भी पहुंच गए कि किसी बात का रिजल्ट है, रीजन है, तो भी वो एक सही जगह तक पहुंच चुके हैं, है ना? एटलीस्ट उन्होंने ये तो पहचाना ना कि कौन सा कैटेगरी है, सब कैटेगरी तक आए नहीं आए कोई बात नहीं, एटलीस्ट जगह तो सही पहचाने। चलो एक पॉइंट तो गलत हो गया, क्योंकि हम रह नहीं रहे आइडियल वर्ल्ड में, रहते हुए नहीं, ना रहते हुए आइडियल वर्ल्ड में। चलिए एक चीज तो हो गई गलत। अगला पढ़िए, हम बी के बारे में बात करेंगे, देखेंगे, पहले सी को और देखेंगे। छोटा सा लिखा है, पढ़ लेते हैं। क्या लिखा है? एग्जैक्ट क्वांटिटीज। अब एग्जैक्ट क्वांटिटीज से मैं जोड़ूं तो क्या जोड़ूं? बताइए क्या जोड़ूं? पहली बात तो मुझे यहाँ पर कोई, यहाँ पे से इसमें से गिवन कोई भी ना तो कॉन्ट्रास्ट का स्टार्टर दिखाई दे रहा है, कॉन्ट्रास्टिंग कोई कंजंक्शन नहीं दिखाई दे रही, ना ही कोई रिजल्ट एंड रीजन की कंजंक्शन दिखाई दे रही, ना ही कोई एडिशन की कंजंक्शन दिखाई दे रही। तो मैं जोड़ूं तो जोड़ूं क्या? कोई बात नहीं, टेक्निकल नहीं होते, थोड़ा सा पढ़ के देखते हैं। एग्जैक्ट क्वांटिटीज क्या? एग्जैक्ट क्वांटिटीज क्या? या तो ये बोलते हैं कि विद द सिंस पीपल आर नॉट एबल टू मेजर एग्जैक्ट क्वांटिटीज, तब भी बात समझ में आती कि सिंस बोला है, चलो रीजन रिजल्ट कह रहा है, लेकिन वो भी नहीं है, यानी कि ये भी हमारा पार्ट नहीं। अब अगर मैं कहूं कि मैं सीधे देखूं कि एक ही ऑप्शन बचा तो यही आंसर होगा, रॉन्ग। कभी ये जल्दीबाजी मत करिएगा, क्योंकि यहाँ पर साफ साफ फिफ्थ ऑप्शन में लिखा है नन ऑफ द अबव।
राइट क्या लिखा है, नन ऑफ द अबव, इसलिए इसको भी पढ़कर देखिए और ध्यान से सॉल्व करिए। देखिए अब सुनिए क्या लिखा है, बीइंग नॉट एबल टू मेजर, मेजर ना कर पाने के लायक, मतलब एबल नहीं है, मेजर कर पाने के एबल नहीं होने की वजह से बीइंग, ING, बी में क्या लगा, ING। एक तो हमें ये बात पता चल गई कि एडिशन कैटेगरी का पार्ट आ गया, बी में ING। दूसरा, एबल नहीं हो पाने के लिए, क्वांटिटीज को मेजर करने के एबल ना हो पाने की वजह से, बीइंग वजह से, ठीक। देखिए बीइंग नॉट एबल टू मेजर exact quantity of substances, humans don't live in an ideal world। ठीक, बात शुरू हो रही है, ध्यान से देखिए, being, यहीं से बात शुरू हो रही है, being स्टार्टिंग में यही आएगा, being not able to measure एग्जैक्ट क्वांटिटीज ऑफ सब्सटेंसेस की एग्जैक्ट क्वांटिटीज को मेजर ना कर पाने की वजह से, बी, ठीक, ना कर पाने की वजह से ह्यूमंस, आगे आप कैसे भी कनेक्ट करो, बस उसका मीनिंग ना बदले, ये स्टार्टिंग में आ जाए, आगे आप कैसे भी कनेक्ट करो कि सेंटेंस का मीनिंग ना बदले, क्लियर। ह्यूमंस डोंट लिव इन एन आइडियल वर्ल्ड, क्योंकि अगर आप यहाँ पे वी बोलेंगे तो वी कौन है ना, वी कौन, तो आपको मेंशन करना पड़ेगा, आप नाउन को मेंशन कर दो, बेटर प्रोनाउन को मेंशन करने के बेटर आप नाउन को मेंशन कर दो। ह्यूमंस डोंट लिव इन एन आइडियल वर्ल्ड, क्योंकि इस वजह से, क्योंकि वो मेजर नहीं कर पाते क्वांटिटीज को, इसलिए वो एक आइडियल वर्ल्ड में नहीं रहते हैं। क्लियर हो गया? जल्दी से एक बार मुझे बताइए कि आपको ये क्वेश्चन क्लियर हुआ कि नहीं हुआ, जल्दी से बताइए, कमेंट करके बताइए कि मैम ये क्लियर हुआ या नहीं, राइट। आई होप आप मुझे कमेंट कर रहे हैं। चलिए अगला देखिए, अब अगले पे बात करते हैं। मनी इज इन ट्रांजैक्शन सो फास्ट, ठीक, फास्ट से मुझे कुछ याद आया, मैं वो भी बता देती हूँ। कुछ लोग यहाँ पे कोशिश करेंगे कि सो फास्ट लिखा है, ट्रांजैक्शन सो फास्ट, इतनी तेज, यानी कि क्वालिटी बता रही है, क्वालिफाई कर जा रही है, तो यहाँ पर फास्ट की जगह फास्टली आना चाहिए। इतनी तेजी से किसी काम को करने का मैनर बता रही है या तरीका बता रही है, तो मैं फास्ट के बाद LY लगा लीजिए, रॉन्ग। फास्टली पूरी इंग्लिश में कोई वर्ड ही नहीं है, कभी बोल मत दीजिएगा कि ही ड्राइव्स फास्टली, गलत हो जाएगा। आप तो सोचेंगे कि आप वर्ब को क्वालिफाई करवा रहे हैं फास्टली लगा के, एडवर्ब से, फास्टली कोई वर्ड ही नहीं। नंबर 1। नंबर 2 पढ़ते हैं ध्यान से। मनी इज इन ट्रांजेक्शन सो फास्ट, मनी ट्रांजेक्शन इतनी तेजी से होती है, दैट, सो आता है ना, तो फिर उसके साथ दैट लगता है। सो एक क्लॉज में आता है तो दूसरे क्लॉज में वो उसकी इंटेंसिटी बताते हुए दैट लगता है कि कॉज एंड इफेक्ट, दैट इट चेंजेस मेनी हैंड्स, एक हाथ से दूसरे हाथ में, इन अ सिंगल डे, एक सिंगल डे में पैसा का ट्रांजैक्शन, लेन देन इतनी जल्दी जल्दी होता है कि वो कभी किसी के हाथ में, अभी थोड़ी देर बाद किसी और के हाथ में चली जाएगी। ये तो बात सही लिखी है। फुल स्टॉप। विद इंटरनेट, इंटरनेट की सहायता से या इंटरनेट के द्वारा, मनी इज ट्रांजैक्टेड इन अ स्प्लिट सेकेंड, और जब से इंटरनेट आया तब से तो मनी जो है, पैसा जो है, वो सेकंड्स में क्या हो जाता है, ट्रांजैक्ट हो जाता है, ठीक। चलो, यानी कि एक बात जो कह रही है कि मनी जो है वो बहुत जल्दी से ट्रांजैक्शन हो जाता है। सबसे पहले मैं एक्सप्लेन कर रही हूं, लेकिन आप मुझे पहले टाइप बताइए, ठीक। मनी का, पैसे का लेन देन इतनी तेज होता है कि एक ही दिन में, इन अ सिंगल डे, एक ही दिन में ये कई हाथों में पहुंच जाती है, ठीक। अभी किसी के हाथ में, अभी थोड़े, इसी एक ही दिन में कभी किसी के हाथ में पहुंच जाएगी, है ना। पैसे का लेन देन इतनी तेज होता है कि वो एक ही दिन में कई हाथों में पहुंच जाता है पैसा। और इंटरनेट की मदद से मनी का ट्रांजैक्शन जो है वो तो स्प्लिट्स ऑफ सेकंड्स में होने लगा है, मतलब बहुत ही विद इन अ फ्रैक्शन ऑफ सेकंड ही हो जाता है विद द हेल्प ऑफ इंटरनेट, और तो और जल्दी हो रहा है। बताइए ये कौन सी कैटेगरी है? क्या ये कॉन्ट्रास्ट कर रही है तो अलग अलग बातें बता रही है, या ये कोई रिजल्ट बता रही है कि ऐसा है इसलिए ऐसा है, ठीक, कोई रिजल्ट या कोई रीजन, या फिर ये दो बातों को और ज्यादा इंफॉर्मेशन दे रही है, और ज्यादा कुछ ऐड कर रही है? बताइए, क्या ये सेम आइडिया में कुछ ऐड करते हुए बता रही है,
कुछ कॉन्ट्रास्ट कर रही है, कुछ निगेटिव बता रही है कि ये उल्टा हो रहा है, ये उल्टा हो रहा है, या कोई रीजन या रिजल्ट बताइए। जल्दी से बताइए, पहले मुझे कैटेगरी बताइए। अगर आप वंस यू स्टार्ट आइडेंटिफाइंग द टाइप्स ऑफ स्टार्टर्स, एक बार जब आप स्टार्टर्स का टाइप आइडेंटिफाई करने में सक्षम हो जाएंगे ना, तो फिर आप क्वेश्चंस तो सॉल्व कर ही लेंगे। बताइए जल्दी से क्या होगा यहाँ पर आंसर। एग्जैक्टली जितने लोगों ने कहा मैम कुछ ऐड कर रही है, एडिशन कैटेगरी, ठीक, कि मतलब इतनी जल्दी से होता है और इंटरनेट की मदद से तो सेकंड्स में होता है। जल्दी बताई और फिर जल्दी के साथ एक और इंफॉर्मेशन ऐड कर दी कि अगर वो तो सिंगल डे में तो ट्रांजैक्शन होता है तो होता ही है, प्लस इंटरनेट आने के बाद सेकंड्स में ट्रांजैक्शन हो जाता है, कुछ ऐड कर रहा है। क्लियर? अब पढ़ते हैं एग्जांपल्स, मतलब इसके ऑप्शंस पढ़ते हैं। मैनी हैंड्स इन अ सिंगल डे, कई हाथों में एक सिंगल डे में। इसमें कहीं से कहीं तक ना तो मनी का जिक्र है, ना तो स्पीड का जिक्र है, कोई सब्जेक्ट है नहीं, बात कोई समझ में आ नहीं रही है, मुझे इनमें से कोई कंजंक्शन दिखाई नहीं दे रहा। पहली बात, कॉन्ट्रास्ट तो पढ़ना नहीं, क्योंकि कॉन्ट्रास्ट के कंजंक्शन तो मुझे चाहिए नहीं, रिजल्ट रीजन के तो चाहिए नहीं। अब बचे एडिशन के, जब मैंने टाइप डिफाइन कर दिया, मुझे पता चल गया, मैंने आइडेंटिफाई कर लिया, एडिशन का तो मुझे इसमें से कोई दिख नहीं रहा। ठीक, चलो, ना बात कोई बन रही है, ना कोई सेंस बन रहा है, ना मुझे कोई दिख रहा, चलो मैंने हटा दिया। अगला, चेंज्ड बाय हैंड्स, हाथों के द्वारा बदलती है। क्या बदलती है? चेंज बाय हैंड्स, हाथों के द्वारा बदलते हैं। इना, हाथों के द्वारा क्या बदलते हैं? हम हाथों के द्वारा बदलने की बात नहीं कर रहे। ध्यान से देखिए क्या लिखा है, ये लिखा है चेंजेस मैनी हैंड्स, यानी कि एक हाथ से दूसरे हाथ में, एक हाथ से दूसरे हाथ में, हाथों के द्वारा बदले जाते हैं। क्या बदले जाते हैं? बात तो समझ में नहीं आ रही, किसी तरह से कोई सेंस तो, लॉजिक तो जुड़ नहीं रहा। चेंज्ड बाय हैंड्स, हाथों के द्वारा बदली जाती है, नहीं, लेन देन की बात नहीं चल रही है, तो बदलने की बात चल रही है। हम बदलने की बात नहीं कर रहे, हम तो लेन देन की बात कर रहे थे, ट्रांजैक्शन की बात कर रहे थे, एक हाथ से दूसरे हाथ में जाने की बात कर रहे थे, लेकिन हाथों के द्वारा बदलने की कोई बात नहीं कर रहे। क्लियर? चलो अगला देखिए, ये वाला पढ़ लीजिए, ये भी आंसर फिट ना बैठे तो फिर आंसर होगा नन ऑफ द अबव। ठीक, क्योंकि बोथ वाला ऑप्शन तो कट गया, जब ए नहीं है बी नहीं, तो बोथ वाला तो कट गया, ए बी हो नहीं सकता। अब ये पढ़ के देखिए, ट्रांजैक्टिंग इन अ स्प्लिट, ट्रांजैक्टिंग इन अ स्प्लिट सेकेंड, क्लियर, मनी, ट्रांजैक्टिंग इन अ स्प्लिट सेकेंड, मनी is in transaction so fast that it changes many hands in a single day। ठीक, ना तो मेरे सेंटेंस का मीनिंग चेंज हुआ, यहां से मेरा सेंटेंस शुरू भी हुआ और उसकी जो ग्रामर है वो बनी रही, जो मीनिंग है बना रहा, सब्जेक्ट भी हमें मिल गया, बाद में कोई परिवर्तन नहीं आया। ठीक, देखिए क्या लिखा है, ट्रांजैक्टिंग इन अ स्प्लिट सेकेंड, ठीक, ट्रांजैक्टिंग इन अ स्प्लिट सेकेंड विद इंटरनेट, मनी, इंटरनेट भी आ गया, मनी इज इन ट्रांजैक्शन, इधर भी मनी लिखा है, इधर भी मनी लिखा है, कोई भी मनी ले लो, हमें तो नाउन चाहिए, सब्जेक्ट चाहिए। मनी इज इन ट्रांजैक्शन सो फास्ट दैट इट चेंजेस मेनी हैंड्स, कि वो कई हाथों में उसका लेन देन होता है। चेंजेस मेनी हैंड्स, हाथ बदलती है, हाथों के द्वारा नहीं बदलती है। क्लियर? हाथों के द्वारा नहीं बदलती है, हाथ बदलती है। इट चेंजेस मेनी हैंड्स, एक हाथ से दूसरे हाथ में, दूसरे हाथ से तीसरे हाथ में, तीसरे हाथ से ऐसे का तो यही होता है ना। इट चेंजेस मेनी हैंड्स इन अ सिंगल डे, कि वो एक ही दिन में कई बार एक हाथ से दूसरे हाथ में पहुंच जाती है। क्लियर हो रहा है? चलिए, यानी कि इसका जो आंसर बनता है हमारे हिसाब से बनता है ओनली ऑप्शन सी। एक तो ये हमने कैटेगरी पहचानी और इसका आंसर बनता है ओनली ऑप्शन बी, हमने कैटेगरी पहचानी और आंसर दी। ठीक, अच्छा, अब मेरे व्हाइट बोर्ड पे क्योंकि जगह खत्म हो गई थी, इसलिए मैंने आपको ये आई गेस कॉन्ट्रास्ट का एग्जाम्पल नहीं बता पाया। मैं चाहती थी कि जो आप समझे उस कॉन्सेप्ट को अच्छे से समझ लें। कॉन्ट्रास्ट का मैं कई एग्जाम्पल ऐसे दे के बताती हूँ, जैसे हाँ, पॉलिटिक्स में या इलेक्शंस में खड़े होने से पहले जो नेता ईमानदारी की, वादों की, नियमों की, कानूनों की बातें करते हैं, लीडर बनते ही या मंत्री का पोस्ट लेते ही सबसे पहले और सबसे ज्यादा करप्ट वो खुद हो जाते हैं। ठीक, नियम कायदे कानून की बातें करने वाले जो नेता इलेक्शंस में खड़े होते हैं और आपसे वोट मांगते हैं, लीडर बनते ही, मिनिस्टर की पोस्ट मिलते ही सबसे पहले जो करप्ट होने वाले लोग हैं वो वही होते हैं। दोनों बातें कैसी हैं? एक साथ जा रही हैं।
कोई इन्फॉर्मेशन ऐड कर रही है, कोई रीजन बता रही है कि ये रीजन है तो ये रिजल्ट है, ये दोनों बातें एक दूसरे की उल्टी हैं। चलिए से बताइए दोनों बातें एक दूसरे की कैसी। मैं आपको समझाना चाहती हूँ कॉन्ट्रास्ट भी, ताकि आपको समझ में आए कि मैं क्या बोलना चाह रही हूँ। हाँ बताइए। एग्जैक्टली दोनों बातें एक दूसरे की कैसी हैं, कॉन्ट्रास्टिंग है, कॉन्ट्राडिक्ट कर रही हैं एक दूसरे को, उल्टी है। एक बात तो ये कह रहे हैं कि हम सब आपका नियम कायदे कानून को फॉलो करना चाहिए, लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन रखना चाहिए और बहुत अच्छे से रहना चाहिए, ऑनेस्टी होनी चाहिए, अपराइटनेस होना चाहिए सोसाइटी में। और दूसरा जब खुद लीडर बने तो सबसे पहले करप्ट हो गए, सबसे पहले बिनाइन हो गए, सबसे पहले वही भ्रष्टाचारी निकले, है ना। मतलब क्या करा, ग्रीस द पाम उन्होंने ही शुरू कर दिया, सबसे पहले रिश्वत लेना देना उन्होंने ही शुरू कर दिया। दोनों बातें एक दूसरे की कॉन्ट्रास्टिंग है। अब आपको इनमें से कोई ना कोई कॉन्ट्रास्टिंग दिखाई दे जाएगा, वर्ड दिखाई दे जाएगा, कंजंक्शन, nonetheless, while, however, though, although, despite, in spite of या फिर withstanding, आपको इसमें से कोई ना कोई ऐसा कंजंक्शन वापस से दिखाई देगा। अब मेरी आपसे जो रिक्वेस्ट है वो ध्यान से सुनिए। रिक्वेस्ट मेरी आपसे यहाँ पर दो है, एक नहीं दो रिक्वेस्ट है। नंबर वन जो रिक्वेस्ट है वो तो है, एक तो आप नोट्स बनाते चलिए। क्लियर। नंबर वन रिक्वेस्ट मेरी है, एक तो आप मेरे साथ नोट्स बनाते चलिए। नंबर टू, अब आप क्वेश्चंस जो हैं वो प्रैक्टिस करते चलिए। बहुत क्वेश्चन मिल जाएंगे आपको इंटरनेट पर, बहुत बहुत बहुत। और उन क्वेश्चंस को करने के बाद आपके जितने भी डाउट्स आ रहे हैं, ऑल योर डाउट्स आर वेलकम। चाहे तो फेसबुक के पेज पे, चाहे तो यूट्यूब के कमेंट बॉक्स में, ठीक, जहां आपका मन करे आप सवाल पूछे, चाहे ट्विटर पर, जहां मर्जी आप क्वेश्चंस पूछिए। क्लियर। और चाहे आप टेलीग्राम पर पूछिए, टेलीग्राम पर ग्रुप भी है, टेलीग्राम पर चैनल भी है, जी मर्जी सवाल पूछिए। क्लियर हो गया। सबसे पहले नोट्स बनाते चलिए, स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं ले लीजिए, लेकिन स्क्रीनशॉट्स मिस हो जाते हैं, इसलिए मैं बोलूंगी कि मेरे साथ नोट्स बनाते चलिए। दूसरा, क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करिए, भरमार है इंटरनेट पर, बहुत सारे क्वेश्चंस मिल जाएंगे। आप जब डालेंगे परफेक्ट में बहुत सारे क्वेश्चन मिल जाएंगे, मर्जी जितने क्वेश्चन करिए। और फिर डाउट्स जितने भी आए वो मुझसे कहीं पर भी पूछिए, चाहे एग्जाम नीति के फेसबुक पेज पर पूछिए, चाहे टेलीग्राम पर पूछिए, चाहे यूट्यूब पर कॉमेंट करके पूछिए। एंड अगर आपको ये सेशन यूजफुल लगा, फ्रूटफुल लगा, तो प्लीज इस सेशन को लाइक जरूर कर दीजिएगा, राइट, और शेयर कर दीजिएगा उन लोगों तक जो पढ़ रहे हैं, एस्पिरेंट्स हैं और अपना दिन रात एक कर रहे हैं, ना कि वो ये रोए जा रहे हैं कि वैकेंसी कम है। वो अपना 200% दे के तैयारी कर रहे हैं। तो उन लोगों तक इस सेशन को प्लीज शेयर कर दीजिएगा। थैंक यू।